आज यह गरीब लड़का कचरा चुनने आता है, पर दोस्तों इसे कचरे में कुछ खास सामान नहीं मिलता है। फिर यह खोजते खोजते थोड़ी दूर जाता है तो इसे ढेर सारे टूटे फूटे फोन मिलते हैं। लेकिन दोस्तों यह लड़का यही नहीं रुकता। यह कचरा खोजते खोजते और थोड़ी दूर जाता है और उसे बहुत ही खतरनाक चीज मिल जाता है। लेकिन उसे देखने से पहले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। जैसे ही यह लड़का थोड़ी दूर जाता है तो उसे एक टीवी मिलता है। फिर वह जैसे ही टीवी को उठाता है तो उसे टीवी के नीचे आईफोन का भंडार मिल जाता है, जिसे देखकर यह लड़का तो खुशी के मारे पागल हो जाता है। देखने के लिए धन्यवाद।